अम्मा 2 सेकंड के लिए खोले। क्या हुआ? दानिश ने फ्रिज का दरवाजा खुला छोड़ दिया। सारी कूलिंग तुमने बाहर कर दी। अब्बा खाना निकालो ना। बेटा दरवाजा बंद करो। अभी तो खोला है। सीआईए को बुलाओ। बेटा तुम्हें नहीं पता, तुम जब भी फ्रिज का दरवाजा खोलते हो तुम्हारी अम्मा मरने शुरू हो जाती है। अब्बा ऐसे कैसे हो सकता है? अच्छा सही। बेटा फ्रिज का दरवाजा बंद करो। अब्बा बंद ही है। नहीं, ये मैं अगली बार के लिए कह रहा हूँ। आप क्या फ्यूचर में मुझे डांट रहे हैं? बेटा तुम्हारा बाप हूँ, ये नॉर्मल सीन है। सारा खाना खराब कर दिया। बेटा वैसे चेक करो अंदर खाने में है क्या? अंडे आलू का सालन है। फिर तो दरवाजा खुला ही छोड़ दो। क्या बोला? मेरा मतलब बंद करो ये फ्रिज। खाना निकालो या नहीं? बेटा तुम्हें कोई आइडिया है बिजली का बिल देते हुए कितना दर्द होता है? नहीं। बहुत दर्द होता है बेटा, बहुत दर्द। चाबी घुमाओ शैला। बेटा इतना दर्द होता है? शैला ये तो बगैर एसी का बिल है, जोर से चाबी घुमाओ। हाँ ये 1.5 टन का एसी तो होगा। हाँ पिछला इन्वर्टर था, ये जो ना वो पुराना विंडो वाला एसी था। अच्छा भाई आप खुद ही खोल के दिखा दे। ये देखो बेटा। लेकिन माम आपने तो बाकी सारी फ्रिज की कूलिंग बाहर कर दी। बेटा ब्रांड देखो। फ्रिज का दरवाजा अभी भी खुला है। आप भी तो जल्दी कर लें। ठीक है फिर मैं घर छोड़ के जा रहा हूँ। जब मैं घर से चल जाऊंगा फिर आप लोग मेरा याद रखेंगे, मैं कभी वापस नहीं आऊंगा। बेटा वापस आ जाओ। वी लव यू बेटा। ओके ठीक है, आई लव यू गाइस। सारी एसी की कूलिंग निकाल दी, शीशा तो ऊपर करो। सत्यानाश, एसी चला के खिड़की कौन खोलता है? बिगड़ी हुई औलाद यार।